का लो। तो गाइस उसको छोड़ो, मैं आप सभी को बताने वाला हूँ नेक्स्ट 60 सेकंड के अंदर कि आप सभी के लिए बेस्ट वायरलेस माइक कौन सा रह सकता है फॉर व्लॉगिंग। तो गाइस ये आता है ग्रेनारो की तरफ से वायरलेस माइक, जो कि आप सभी को 1000 की रेंज के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। इसके अंदर आते हैं 3 नॉइस कैंसलेशन के मोड, जिसके अंदर आपका पहला जो नॉइस कैंसलेशन मोड रहता है वो रहता है आप सभी के लिए, जैसे आप रूम में रिकॉर्ड कर रहे हो उसके लिए। सेकंड जो रहता है वो रहता है आउटडोर शूट के लिए, हल्की फुल्की आवाज़ आती है जिसके अंदर। तो और जो लास्ट वाला रहता है वो रहता है एक्सट्रीम के लिए, जैसे आप सभी बाहर कई क्राउडेड एरिया में हो तो वहाँ पे आप शूट कर सकते हो लेवल 3 नॉइस कैंसलेशन के साथ में। और जो अभी वॉइस आ रही है वो आ रही है मेरी ग्रेनारो के माइक से ही। तो आप सभी बताओ कि वॉइस क्वालिटी कैसी है, और अगर आप सभी भी ये खरीदना चाहते हो तो मेरे को डीएम करो एंड कमेंट भी कर सकते हो। जो लिंक है वो आप सभी के डीएम में पहुंच जाएगी। और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे पेज को फॉलो कर लो एंड लाइक करना, और अपने एक दोस्त को टैग भी कर देना। तो चलो मैं मिलता हूँ आप सभी को नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टेक केयर, बाय बाय एंड स्टे सेफ।